तो दोस्तों आज मैंने एक ज़ेनफ़ोन खरीदा है Acer ज़ेनफ़ोन Max Pro M2 और उसका आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे और क्या क्या फीचर्स है वो आप लोगों को बोलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो। ओके, सो वी विल स्टार्ट दिस और आपको ये भी दिखाएंगे कि फीचर्स इसके साथ क्या क्या है। तो पहले ये हुआ। ओके, लेट्स स्टार्ट। ओके, लेट्स गो। देयर इज समथिंग आई थिंक। So here is the set Acer zenfone Max Pro. So is okay. So here's the phone. Wow, it's beautiful. Look, it's good. बढ़िया है. This is a fingerprint. Here's the camera. Okay. Then we'll see. And here's the charger. All right. Okay. तो अभी हम आप लोग को बताएंगे कि इसमें इस फ़ोन पे क्या क्या फीचर्स है। तो पहले है इसका डिस्प्ले जो है वो 6.26 इंच विथ 19.9 एस्पेक्ट ओके रेशियो। प्रोसेसर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 660 एंड रैम है 4 GB और उसका स्टोरेज है 64 GB एंड एक्सपेंडेबल अप टू 200 GB। ओके, तो उसका बैटरी है 5000 mAh बैटरी जो बढ़िया होगा। मैंने रिव्यूज़ भी देखा है इसका। आई थिंक इट्स गुड। ओके, डुअल सिम है, माइक्रो SD कार्ड। हाँ, वो तो बता ही दिया पहले कि 200 GB तक एक्सपेंडेबल है। और ओके, तो अभी हम दोस्तों इसका अबाउट द लुक्स हम बोलेंगे। यस, इट इज़ अ नाइस फ़ोन। उसका देखिए आप, उसका कर्व बहुत अच्छा है, ये भी है, डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है। और ये है सेंसर, दिस इज़ अ कैमरा, फ्रंट कैमरा। ये है बैक कैमरा, दो बैक कैमरा दिया हुआ है और एक फ्लैश। दिस इज़ अ फिंगरप्रिंट ऑप्शन एंड शाइनी फ़ोन है, बहुत अच्छा है, देखने के लिए भी बहुत अच्छा है, अट्रैक्टिव है बहुत। आप खुद ही दे सकते हैं। और अभी हम आपको इसको ऑन करके दिखाएंगे। लेट्स सी। ओके, पावर बैंड राइट। लेट्स गो। तो मैं आपका अभी लैंग्वेज चूज कर लूँगा कि कौन सा लैंग्वेज मुझे कंफर्टेबल होगा ये फ़ोन यूज़ करने। ओके, सो आई विल चूज इंग्लिश। आई विल बी कंफर्टेबल इन इंग्लिश फ़ोन को यूज़ करने के लिए। तो ये ओके, तो ये दिखा रहा है कि कनेक्ट टू वाईफाई टू गेट एप्स और कॉपी डेटा, कनेक्ट टू ए नेटवर्क। सो वेल, यहाँ पे तो वाईफाई नेटवर्क अभी लगा नहीं हुआ है, तो हम जिस जगह पे है तो हम इसको स्किप करेंगे। कंटिन्यू कंटिन्यू ओके। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि कॉपी एप्स एंड डेटा, ट्रांसफर एप्स, फोटोज, म्यूजिक एंड मोर, चूज व्हाट यू वांट टू कॉपी लेटर। ओके, तो अभी हमारे पास वैसे कुछ दूसरे फ़ोन से कॉपी करने के लिए और कुछ है नहीं, तो हम लोग ये कम्प्लीटली सेटअप एज न्यू करेंगे। जैसे ओके, तो हम इसमें अपना नेम डालेंगे। तो यहाँ पे अभी फ़ोन के लिए नाम मांग रहा है, तो आप अपना आपका नाम दे दीजिएगा और मैं खुद का नाम लिख लूँगा। देन गो फॉर द नेक्स्ट। तो अभी आप देखिए डिवाइस मेंटेनेंस एंड यूजर्स एंड डायग्नोस्टिक्स डेटा, इंस्टॉल अपडेट्स एंड एप्स, मोर।
तो दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे मोर को प्रेस करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे मोर, देखिए मोर हम लोग ने वो किया, फिर नीचे हम लोग का ऑप्शन आया कि एक्सेप्ट। तो आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ पे आप एक्सेप्ट क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी दिखा रहा है कि प्रोटेक्ट योर फोन सेटअप फेस रिकॉग्निशन, मतलब आप लोग का जो पिन है, जो हम लोग का पासवर्ड होता है, वो पासवर्ड में हम लोग सेट करने के लिए बोल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए सेटअप फेस रिकॉग्निशन, ठीक है, वो आपका फेस अनलॉक के लिए आप यूज़ कर सकते हो। फिर सेटअप फिंगरप्रिंट, तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट का भी ऑप्शन है, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हो। सेटअप पिन पैटर्न और पासवर्ड, तो यहाँ पे आप लोग पिन भी यूज़ कर सकते हो और पैटर्न भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप लोग का अगर पासवर्ड देने का मन चाहे तो आप पासवर्ड भी दे सकते हो, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे अभी फ़िलहाल वो फिंगरप्रिंट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे आपका आया ऐड फिंगरप्रिंट। अगर आप लोग को फिंगरप्रिंट नहीं भी करना है तो आप लोग यहाँ पे स्किप का ऑप्शन है, देखिए स्किप भी आप लोग कर सकते हो, लेकिन हम लोग यहाँ पे अभी फिंगरप्रिंट कर देते हैं। तो यहाँ पे अगर फिंगरप्रिंट करना है तो हम लोग ऐड फिंगरप्रिंट पे मारेंगे। तो यहाँ पे देखिए फिंगरप्रिंट प्लस पैटर्न, फिंगरप्रिंट प्लस पिन, फिंगरप्रिंट प्लस पासवर्ड, ठीक है। तो हम लोग पहला फिंगरप्रिंट प्लस पैटर्न वाला करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करते हैं। ये देखिए यहाँ पे जो आता है आप लोग मतलब खुद पढ़ लीजिएगा। तो हम लोग यहाँ पे यस कर देते हैं। तो यहाँ पे एक पैटर्न हम लोग वो करेंगे। तो पैटर्न तो हम लोग दिखा नहीं सकते आपको, तो इसलिए ये मतलब थोड़ा प्राइवेट में रहेगा। तो देखिए यहाँ पे आपको आया टू यूज़ फिंगरप्रिंट सेट पैटर्न, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वो मतलब फिंगरप्रिंट यूज़ करने के लिए फिर से आपका पैटर्न मांग रहा है। तो हम लोग फिर से पैटर्न वो कंफर्म देंगे। करेंगे। तो देखिए अभी यहाँ पे कॉन्फर्म मांग रहा है, तो हम लोग कॉन्फर्म देते हैं। शो ऑल नोटिफिकेशन कौन है, यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन का ऑप्शन आया है। तो यहाँ पे देखिए शो ऑल नोटिफिकेशन कंटेंट, हाइड सेंसिटिव नोटिफिकेशन कंटेंट, डोंट शो नोटिफिकेशन एट ऑल। तो हम लोग ये फर्स्ट जो ऑप्शन है वही रहेगा, फिर हम लोग यहाँ पे डान मारते हैं। तो अभी देखिए फाइंड द सेंसर, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या बोल रहा है, लोकेट द फिंगरप्रिंट सेंसर ऑन द बैक ऑफ योर फोन, ठीक है। तो हम लोग इसको फिंगरप्रिंट वो कर सकते हैं। तो फिंगरप्रिंट हम लोग ऐड करते हैं। प्लीज़ ऐड योर फिंगरप्रिंट। तो ये चार्जर भी दिया गया है, ठीक है। तो चार्जर देखिए दोस्तों, ये वाला मैं अभी तक खोला नहीं हूँ, खोल के मतलब ये वाला जो बड़ा साइड है यहाँ पे हम लोग इसको ऐड करेंगे। तो ये चार्जर का बात हो गया। अभी देखिए बॉक्स में और एक चीज़ दिया गया है, ये क्या है मुझे भी पता नहीं है। तो मैं खोल के देखता हूँ कि ये क्या चीज़ है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे बहुत बढ़िया सिस्टम दिया गया है। देखिए दोस्तों बहुत बढ़िया सिस्टम दिया गया है। यहाँ पे देखिए इसको खोलने के लिए एक वो दिया है, पिन दिया गया है। पिन में भी एसएस लिखा हुआ है, और पिन का जो डिज़ाइन है वो दोस्तों बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। देखिए बाकी लोग तो सिर्फ ऐसा पिन देता है, लेकिन यहाँ पे मतलब ऊपर में हेड टाइप का गोल टाइप का कुछ है। तो ये बहुत ही बढ़िया, और इसका पिन में देखिए दोस्तों एसएस का कुछ वो है। तो ये बहुत ही मतलब एसएस का देखिए लोगो है, ठीक है। तो ये बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और अभी ये देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ दिया है, और ये दोस्तों शायद कवर होगा, जो मतलब एसएस की तरफ से दिया जाता है। पहले तो एसएस मतलब देता नहीं था कवर, लेकिन अभी से शायद कवर दे रहा है वो लोग। तो देखिए दोस्तों ये कवर देखिए दोस्तों बहुत ही बढ़िया कवर है। देखिए आप मतलब इसको जो पूरा ट्रांसपेरेंट कवर है, और मतलब जब कोई भी फ़ोन नया आता है तो हम लोग कवर खरीदते नहीं है, ठीक है। मतलब कुछ दिन लगता है कवर खरीदने में, या फिर मार्केट में जाने में हम लोग को टाइम लगता है। तो इसलिए एसएस ने ये वाला दे के दिया है, ठीक है। सो दैट मतलब कुछ दिन के लिए आप ये यूज़ कर सकते हो, या फिर मतलब अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी अगर नहीं करना है तो आप लोग अपना वाला भी खरीद सकते हो। तो देखिए दोस्तों ये मैं यहाँ पे लगा के देखता हूँ। ये एक्चुअली दिया जाता है सो दैट मतलब जब फ़ोन नया होता है ना, तो मतलब धूल, वो डर्ट या फिर डस्ट ये सब मतलब यहाँ पे एडहेर ना हो, ठीक है। तो इसको मतलब धूल से बचाने के लिए वो लोग पहले ही एक दे के देता है। तो यहाँ पे देखिए ये बढ़िया, यहाँ पे जो लोगो है ये भी पूरा शो हो रहा है, फिंगरप्रिंट भी है। और यहाँ पे देखिए जो कैमरा का वो है, पूरा जो कवर दिया गया है पूरा मतलब पूरा फिट हो गया इसमें। तो अभी देखिए यहाँ पे इस कवर से कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है। इस कवर से देखिए हम लोग इजीली इसको ऑन कर सकते हैं, इजीली इसको ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी तो हम लोग ने तो फ़ोन तो ऑन कर दिया है। तो अभी देखिए इसमें सिम नहीं है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको इसमें सिम एक ऐड करेंगे, घुसा के देखते हैं कि क्या कैसे होता है। तो पहले हम लोग ये कवर को खोलता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ये कवर खोल लेते हैं।
थोड़ा रुके दोस्तों, मैं ये कवर खोल देता हूँ। ये कवर देखिए बहुत ही फिट होके बैठता है, मतलब ये खोलने में भी परेशानी हो रहा है। तो ये बहुत ही फिट होके बैठता है, ये मतलब लूज नहीं है, ठीक है। और इसका शाइन तो देखिए दोस्तों पूरा एकदम अच्छा लग रहा है पूरा। तो अभी इसको हम लोग खोलेंगे, ठीक है। तो अभी अभी देखिए इसको पहले वो कर देते हैं, इसको पहले स्विच ऑफ कर देते हैं, इसका फिंगरप्रिंट देके फिंगरप्रिंट से अनलॉक करके, ठीक है दोस्तों। तो अभी हम लोग इसको स्विच ऑफ कर देता है। ये देखिए यहाँ पे पावर ऑफ का ऑप्शन आया है, तो हम लोग इसको पावर ऑफ मार देता है, ठीक है। पावर ऑफ, ये देखिए शटिंग डाउन हो रहा है, मतलब ये स्विच ऑफ हो रहा है अभी। हमेशा जो जब सिम घुसाएंगे तो स्विच ऑफ करके घुसाइएगा, सो दैट ये मतलब मोबाइल अच्छा तरह से वर्क करे बाद में। ये देखिए स्विच ऑफ हो गया। अभी हम लोग इसका जो सिम का वो है इसको मतलब खोलेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए छोटा सा एक वो है, तो इसमें हम लोग ये पिन को यहाँ पे घुसा के थोड़ा प्रेस करेंगे। ये देखिए प्रेस करने के साथ ही ये निकल के आ गया। तो अभी हम लोग इसको खोलते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए 2 सिम का जगह दिया। बाकी फ़ोन में क्या होता है, या तो आप एक सिम यूज़ कर सकते हो, या फिर 2 सिम, या फिर एक सिम और एक SD कार्ड। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे देखिए 2 सिम का ऑप्शन दिया है और साथ में SD कार्ड का अलग से दिया गया है, जो ये इसका प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको इसमें सिम ऐड करेंगे, ठीक है। तो अभी देखिए ये तो माइक्रो सिम है, ये नहीं होगा, तो हम लोग इसको नैनो में इसको निकालते हैं, नैनो वाला इसमें घुसेगा। तो अभी देखिए दोस्तों हम लोग इसको फिट कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हम लोग इसको यहाँ पे फिट करेंगे अभी। ये देखिए ये ये सिम हो गया है, सिम को मैंने घुसा दिया है इसमें। तो अभी ये वाला इसमें लगा देंगे। थोड़ा रुकिए दोस्तों, ये सिम निकल जा रहा है। इसको अच्छे से बिठा लेते हैं। बिठा के अभी देखिए इसको हम लोग लगा देते हैं, ठीक है, सिम को। ये सिम को हम लोग लगा दिया, पूरा सिम लग गया है। अभी इसको ऑन करते हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है पावर बाय एंड्रॉयड आसस एसस, ठीक है। तो ये एक्चुअली एसस का फ़ोन है, जो मतलब जेनफोन जो है वो एसस का फ़ोन होता है। तो यहाँ पे पहले एसस का सिंबल आ रहा है, फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे जेनफोन का जो लोगो है वो आ रहा है। तो अभी ये हम लोग को पैटर्न मांग रहा है, तो हम लोग पैटर्न थोड़ा प्राइवेट है तो हम लोग इसको देते हैं। अभी देखिए पैटर्न हो गया। तो अभी ये स्टार्ट होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए स्टार्ट जब होगा तब जेनफोन दिखाएगा, और जेनफोन तभी दिखाता है जब ये फ़ोन मतलब ओरिजिनल हो, ठीक है। ये उन लोग का मतलब लोगो है, ये कोई भी फ़ोन ऑन करने के टाइम पे उस कंपनी का जो लोगो है वो दिखाएगा। ये देखिए दोस्तों ये ऑन हो गया। और यहाँ पे देखिए दोस्तों जियो का भी नेटवर्क आ गया है, जियो 4G दिखा रहा है। तो ये बहुत बढ़िया है। और आप लोग ने देखा कि कैसे या इसको सिम मतलब सिम इंसर्ट करके यहाँ पे नेटवर्क कैसे आता है। यहाँ पे देखिए दोस्तों वोल्टी भी आ गया, वोल्टी LED भी दिखा रहा है। और ये तो दोस्तों 4G सपोर्टेड है, तो ये बहुत बढ़िया फ़ोन है। और आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जियो 4G दिखा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम लोग इसका कैमरा देख लेते हैं, कैमरा कैसा है क्या है, ठीक है। तो हम लोग इस पे कैमरा पे जाते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो दिख रहा है दोस्तों बहुत ही बढ़िया है कैमरा, देखिए पूरा क्लियर है, ठीक है। ये देखिए ये मैं दूसरा फ़ोन से मतलब रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा ब्लैक आ रहा है, लेकिन फ़ोन का जो है वो बहुत ही क्लियर है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों पूरा क्लियर आता है, पूरा एकदम पूरा क्लियर है। तो कैमरा का बहुत ही बढ़िया दिया है इसमें।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे फाइंड द सेंसर मांग रहा है। अगर आप लोग स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो, लेकिन अभी हम लोग मतलब वो फिंगरप्रिंट ऐड करेंगे। ये देखिए पीछे जो फिंगरप्रिंट का सेंसर है, यहाँ पे हम लोग उंगली लगा के इसको ऐड करेंगे। तो इसको ऐसा घुमा के हम लोग देखते हैं कुछ होता है कि नहीं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे कुछ शायद प्रॉब्लम हुआ है तो हम लोग इसको स्किप करते हैं, स्किप एनीवे करते हैं। प्रोटेक्ट योर फ़ोन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट वो करेंगे, गूगल ड्राइव पे भी हम लोग नेक्स्ट करेंगे, सेटअप कंप्लीट पे डन करेंगे। तो देखिए ये हम लोग का फ़ोन जो है ये ऑन हो गया, ठीक है। तो आपका देखिए यहाँ पे फ़ोन जो है इसका लुक्स बहुत ही बढ़िया फ़ोन है, लुक्स भी बहुत बढ़िया। देखिए यहाँ पे मतलब प्री इंस्टॉल है आपका इंस्टाग्राम, मैसेंजर, फेसबुक, ये सब पहले से आपका दिया गया है। और नीचे देखिए ये सब बहुत सारा ऐप्स भी आप लोग को प्रोवाइड किया गया है, क्रोम भी है, इंस्टाग्राम भी है, फिर आपका साउंड रिकॉर्डर भी है, मैप भी दिया गया है, ठीक है। तो मुझे तो लगता है दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया फ़ोन होगा, और आप लोग अगर चाहते हो तो आप इसको ख़रीद सकते हो दोस्तों। और देखिए इसका लुक्स तो दोस्तों आप लोग ने देखा ही है, बहुत ही बढ़िया लुक्स है इसका। तो दोस्तों आप लोग ने तो पहले देखा ही है कि फिंगरप्रिंट थोड़ा मतलब प्रॉब्लम दे रहा था, प्रॉब्लम नहीं एक्चुअली, मतलब ये सेटअप का थोड़ा वो था, हम लोग को एक्चुअली पता नहीं था। तो फिर हम लोग इसको सेटिंग में जाके वो किया, तो आप लोग को हम दिखाते कैसे। ये तो आपका फ़ोन पूरा ऑन हो गया, फिर आप लोग सेटिंग में जाएंगे, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि देखिए रिव्यू में हम लोग ने पहले ही बोला कि फिंगरप्रिंट इसका थोड़ा स्लो है, ठीक है, इसलिए मतलब स्टार्टिंग में थोड़ा स्लो हुआ था। तो अभी हम लोग इसको देखिए सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद देखिए सिक्योरिटी एंड लोकेशन, ठीक है। तो हम लोग इसको सिक्योरिटी एंड लोकेशन पे मारेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपका स्क्रीन लॉक का भी ऑप्शन है, लॉक स्क्रीन प्रेफरेंस का भी है, फिंगरप्रिंट का भी है, फेस रिकॉग्निशन का भी है, स्मार्ट लॉक का भी है। तो हम लोग अभी फिंगरप्रिंट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो दिखा रहा है, तो ये आप लोग पढ़ लीजिएगा, और मैं यहाँ पे नेक्स्ट मार रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को देखिए पैटर्न वो करने के लिए बोला, तो पैटर्न मैं शो नहीं करूँगा, तो मैं थोड़ा घुमा के मार देता हूँ। हाँ अभी अभी देखिए दोस्तों यहाँ पे फाइंड द सेंसर बोल रहा है, ठीक है। तो अभी हम लोग फिंगरप्रिंट ऐड करेंगे, ठीक है दोस्तों। फिंगर को उठा उठा के लगा अगेन। तो दोस्तों देखिए ये फिंगरप्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों फिर से हम लोग वो करेंगे, बार बार मतलब फिंगर को उठा के फिर उस पर लगाना होता है, ठीक है। तो जाके फिंगरप्रिंट पूरा मतलब कंप्लीट होगा। फिर से उठा के फिर से लगाना है, उठा के ज़्यादा समय रखना नहीं है, इमीडिएट मतलब उसको प्रेस करना है फिर से। तो दोस्तों बार बार मतलब उठाइए फिर लगाइए, इमीडिएटली इमीडिएटली, ज़्यादा मतलब वो रहने का ज़रूरत नहीं, इमीडिएटली उठाना और लगाना है। तो देखिए ये थोड़ा बाकी है, ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और उंगली को दोस्तों थोड़ा घुमा घुमा के वो कीजिएगा, तो जाके ये पूरा कंप्लीट होगा। उंगली को थोड़ा घुमाइए, घुमा घुमा के इसमें लगाइए। हाँ तो देखिए दोस्तों हो गया। अभी देखिए यहाँ पे फिंगरप्रिंट जो है वो कंप्लीट हो गया, तो हम लोग इसको डन मारेंगे। तो देखिए डन कर दिया। तो अभी देखिए इसको, इसका जो फिंगरप्रिंट है यहाँ पे दिखा रहा है 1 फिंगरप्रिंट सेटअप हो गया है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको देखते हैं कि कैसा हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग ने लॉक किया, ये देखिए लॉक हो गया। अभी हम लोग फिंगरप्रिंट से इसको खोलेंगे। तो जो जो फिंगर हम लोग ने यूज़ किया था, तो उसी को ये देखिए खोल गया, ठीक है। अभी फिर से लॉक करेंगे, अभी फिर से खोलेंगे, जो फिंगर से, हाँ। तो अभी देखिए फिर से लॉक करते हैं, और अभी मतलब इस लॉक पे बिना प्रेस किए सिर्फ वो फिंगरप्रिंट जो है वहाँ पे टच करेंगे, उससे भी खोल जाएगा, ओनली फिंगरप्रिंट। ये देखिए दोस्तों बहुत ही बढ़िया फ़ोन है, ये जल्दी खोल जाता है।
ठीक है। तो आप लोग ये ले सकते हो। इसका बैटरी भी आपने देखा कि 5000 mAh का है, जो कि बहुत ज़्यादा ही बैकअप देगा। तो दोस्तों आप लोग मतलब बिना कुछ सोचे वो ले सकते हो। और बाकी मैं यूज़ करने के बाद इसका फिर से और एक वीडियो बनाऊंगा कि ये फ़ोन कैसा है यूज़ करने के बाद, मतलब वो कस्टमर कंप्लेंट्स है कि नहीं है, वो मैं फिर से और एक वीडियो बना के आप लोग को बोलूँगा। थैंक यू दोस्तों, मेरा चैनल को देखने के लिए धन्यवाद।